हेलो स्टूडेंट्स, आई एम अमरजीत सिंह, योर टीचर ऑफ इंग्लिश सब्जेक्ट, एंड नाउ आई एम हियर विथ द सेकेंड चैप्टर ऑफ फुटप्रिंट विदाउट फीट, द थीफ स्टोरी. एंड इन दिस चैप्टर आई एम गोइंग टू एक्सप्लेन द पैराग्राफ्स विच आर गिवेन इन योर लेसन. एंड द पैराग्राफ which are given in your lesson, and their explanation. So the paragraph in this video is in italic letter, which is the paragraph of your text. And after that I have given the word meaning of that very paragraph, difficult word meaning of that very paragraph in bold letter. And after that, you have the explanation of the paragraph which is above mentioned. And the explanation is in a bold underlined letter, and the explanation is highlighted also. So you can easily understand. The part which is highlighted, the part which is highlighted is the explanation. The part which is in italic letter is the text of your lesson, and the part which is in bold letter is the difficult word meaning of the text. So students, let's start the chapter, the thief's story. So before starting the chapter, I want to give a brief idea about the chapter. The chapter is about belief or trust that a person does on a thief, and at last the thief behavior is changed by the trust of the writer, whose name is Anil. And the thief has to leave his habit, and humanity comes from him. So the thief left his bad habits, or how he retracts after committing a theft from Anil. So look, we'll see how this happens. First of all, we have introduction of the lesson. A young boy makes a friend with Anil. Anil trusts him completely and employs him. So here there is a young boy who makes friendship with Anil, and Anil is such type of person. He is moderate person, he is a modest person, he is a innocent person, and innocence is fulfilled in him. That's why he trusts anyone very easily. Similarly, he trusts upon a young boy and employs him in his house. So we have to see, does the boy betray his trust, or betray his trust or not? So when we read the story, we will find what happens in Anil's life. The story is about a 15-year-old thief who changes his name every month to stay ahead of the police and old employers. Here you can see the story. The young boy is a 15-year-old, and he always changes his name to avoid from police and his old employers, where he does his ill deeds. When he does any theft in the house of his employers, he
leaves them and changes his name so that he can't be caught by the police or his old employers. This time he kept his name Hari Singh. Again he changes his name and now his name is Hari Singh. The other person in the story is a 25-year-old writer named Anil, and there's another person also whose name is Anil, and he's 25-year-old and he's the writer. He's a writer. The thief meets Anil and asks him if he can work for him. When the thief meets Anil, he inquires about his job, or he asks him whether he will keep him as an employee in his house. The story unfolds on how the thief betrays Anil by committing a theft, and in this various story we will see how he commits theft in Anil's house and deceives him. But there is one thing also, and that is he retracts later on, and after the theft he changes his mind and becomes a good man, becomes an innocent man. So we will see how this happened. And now I want to make you understand the chapter in Hindi also, because many students are not able to understand this very thing in English only, because if they understood the English to English explanation, so I needn't explain this again. So I will make you understand in Hindi also. यहाँ देखिए स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो ये चैप्टर है वो एक यंग बॉय के बारे में है जो अनिल को अपना मित्र बनाता है और उसका विश्वास जीत जाता है पूरी तरह से, और अनिल इसे अपने पास काम दे देता है। तो देखना ये है कि विश्वास जो करता है अनिल उस पर, तो क्या वो उसको धोखा देता है? ये स्टोरी देखिए आप, 15-year-old ईयर थीफ के बारे में है जो अपना नाम बार बार बदलता है पुलिस से बचने के लिए, और अपने एम्प्लॉयर से, पुराने एम्प्लॉयर से बचने के लिए जो उसको काम पर रखते हैं। दिस टाइम इस समय ही केप्ट हिज नेम हरी सिंह, इस बार वो अपना नाम हरी सिंह रख लेता है। द अदर पर्सन इन द स्टोरी इज 25-year-old राइटर नेम्ड अनिल, और दूसरा जो है व्यक्ति एक राइटर है जिसका नाम अनिल है जो 25 साल का है। द थीफ मीट्स अनिल एंड आस्क्स हिम इफ ही कैन वर्क फॉर हिम, थीफ मिलता है जब अनिल से तो पूछता है कि क्या वो उसके लिए काम कर सकता है। द स्टोरी अनफोल्ड्स हाउ द थीफ बिट्रेज अनिल बाय कमिटिंग ए थेफ्ट बट रिट्रैक्ट्स लेटर ऑन। ये कहानी बताती है हमें कि किस प्रकार से अनिल को धोखा देता है वो चोर जो रहता है, और हरी सिंह जिसका नाम है, और बाद में फिर वो कैसे अपने रास्ते पर वापस आ जाता है, यानी कि अच्छा आदमी बन जाता है, इसको हम लोग देखेंगे। आप इसके बाद से देखिए, यहाँ पर ऑथर के बारे में दिया हुआ है, और इसके ऑथर हैं रस्किन बॉन्ड इज द ऑथर ऑफ द चैप्टर एंड हु वाज बोर्न इन 1934 19 मई 1934 को इनका जन्म हुआ था। इज एन इंडियन ऑथर ऑफ ब्रिटिश डिसेंट, यानी कि ब्रिटिश घराने के, ब्रिटिश स्कूल के ये भारतीय ऑथर थे, भारतीय लेखक थे। ही लिव्स विथ हिज अडॉप्टेड फैमिली इन लैंडोर मशहूरी इन इंडिया, लैंडोर मशहूरी में ये रहते थे जो इनका एडेप्टेड फैमिली था जिसने इन्हें गोद लिया था। द इंडियन काउंसिल फॉर चाइल्ड एजुकेशन हैज़ रिकॉग्नाइज हिज रोल इन द ग्रोथ ऑफ चिल्ड्रन लिटरेचर इन इंडिया, यानी कि इंडियन काउंसिल फॉर चाइल्ड एजुकेशन जो है इन्हें इनकी पहचान कराई किसके रोल में, तो जो चिल्ड्रन लिटरेचर का जो ग्रोथ हुआ उसके रोल में इनकी पहचान करवाई। ही वॉज अवार्डेड द साहित्य अकेडमी अवार्ड इन 1992, यानी कि इनको साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला 1992 में फॉर आवर ट्रीज स्टिल ग्रो इन देहरा। ये नोबेल का नाम है, आवर ट्रीज स्टिल ग्रो इन देहरा, इज नोबेल इन इंग्लिश, इंग्लिश में इनका नोबेल है। इसके लिए इन्हें साहित्य अकेडमी अवार्ड मिला 1992 में। ही वॉज अवार्डेड द पद्म श्री इन 1999, यानी कि इनको पद्मश्री मिला 1999 में, और एंड पद्म विभूषण इन 2014, और
2014 में इनको पद्म भूषण अवार्ड मिला। तो ये तो था स्टूडेंट्स कुछ जनरल इंट्रोडक्शन इस चैप्टर के बारे में। एंड नाउ इन दिस वेरी पार्ट वी विल सी द एक्सप्लेनेशन ऑफ द चैप्टर द थीफ स्टोरी। लुक हियर द लेसन एंड एक्सप्लेनेशन विथ वर्ड मीनिंग्स ऑल्सो। ओके सो फर्स्ट ऑफ ऑल आई विल रीड आउट द लाइन्स of the paragraph which are given in your book, and after that I will make you understand the word meaning, and after that I will explain what the paragraph says. Okay, so get ready for that. I was still a thief when I met Anil, though only 15, I was an experienced and fairly successful hand. A successful hand means thief. Chori karne mein bahut अच्छा था, वो उसको कोई पकड़ नहीं पाता था। अनिल वाज वॉचिंग ए रेसलिंग मैच व्हेन आई अप्रोच्ड हिम। ही वाज अबाउट 25, ए टॉल लीन फेलो, एंड ही लुक्ड इजी गोइंग, काइंड एंड सिंपल इनफ फॉर माय पर्पस। आई हैडंट हैड मच लक ऑफ लेट एंड थॉट आई माइट बी एबल टू गेट इनटू द यंग मैन्स कॉन्फिडेंस। यू लुक ए बिट ऑफ रेसलर योरसेल्फ, आई सेड। आई लिटिल फ्लैटरी सॉरी A little, I said, a little flattery helps in making friends. So do you, he replied, which put me off for a moment because at that time I was rather thin. Well, I said modestly, I do wrestle a bit. What's your name? Harish Singh. I lied. I took a new name every month that kept me ahead of the police and my former employers. After this introduction, Anil talked about the well oiled wrestlers who were grunting, lifting and throwing each other about. I didn't have much to say. Anil walked away. I followed casually. Hello again, he said. I gave him my most appealing smile. I want to work for you, I said, but I can't pay you, Anil said. So here we have some words related to the paragraph. First word is lean. Lean means thin. Thin means dubla patla. Flattery. Flattery. Flattery means excessive and insincere praise. जो आप प्रशंसा करते हैं किसी की झूठी मूठी, उसको फ्लैटरी कहा जाता है, जिसे आप चापलूसी भी कह सकते हैं हिंदी में. Modestly means an unassuming manner without vanity or arrogance. मतलब घमंड न हो, एकदम जो शांत व्यक्ति हो, जो कह सकते हैं कि जो थोड़ा सा साई होता है, या फिर कह सकते हैं कि जो काइंड होता है उसको मॉडेस्टली, मतलब क्या होता है, नम्रता से कह सकते हैं इसको, नम्र हो. एम्प्लॉयर्स मीन्स ए पर्सन और ऑर्गेनाइजेशन दैट एम्प्लॉयज पीपल. जो लोगों को क्या करता है, एम्प्लॉय करता है, जो लोगों को काम देता है उसको एम्प्लॉयर कहा जाता है, चाहे उस व्यक्ति हो क्या, चाहे वो संस्था हो. ग्रंटिंग मीन्स मेक ए लो शॉर्ट ग्रूटल साउंड, मतलब गुर्राना होता है. और अपीलिंग का मतलब होता है अट्रैक्टिव और इंटरेस्टिंग, यानी कि अट्रैक्टिव हो. अट्रैक्टिव कहने का अर्थ क्या है, कि आकर्षक हो, इंटरेस्टिंग हो, जो क्या करे, अट्रैक्ट करे, खींचे अपनी तरफ. आगे बढ़ते हैं. और वी हैव द एक्सप्लेनेशन एज आई सेड बिफोर दैट द एक्सप्लेनेशन इज इन अंडरलाइन एंड बोल्ड लेटर एंड इट इज हाईलाइटेड ऑल्सो. सो यू कैन इजिली नो व्हाट विच इज द एक्सप्लेनेशन ऑफ द पैराग्राफ. ओके सो द स्टोरी स्टार्ट्स फ्रॉम द पॉइंट वेयर द टू मेन कैरेक्टर्स ऑफ द स्टोरी मीट. मतलब कि स्टोरी वहाँ से शुरू होती है जब दो कैरेक्टर जो हैं स्टोरी के मिलते हैं, अनिल एंड द थीफ. एक तो अनिल है और एक चोर है जिसने अपना नाम बदला है हरी सिंह के रूप में. द थीफ इज द नैरेटर ऑफ द स्टोरी. थीफ जो है वो नैरेटर है, यानी कि स्टोरी कह रहा है, कहानी कह रहा है, जिसको हम यहाँ समझ रहे हैं. तो कौन कह रहा है, तो थीफ ही कह रहा है, चोरी कह रहा है. द थीफ सेज दैट अकॉर्डिंग टू हिम, थीफ कहता है कि उसके अनुसार ही वॉज प्रिटी गुड एट स्टीलिंग, वो चुराने में कोई चीज़ बहुत माहिर था. अनिल वॉज वॉचिंग ए रेस्लिंग मैच विद द थीफ अप्रोच जिम. अनिल एक रेस्लिंग मैच देख रहा था जब थीफ जो था, मैंने चोर जो था, वो उसके पास पहुंचा. अनिल वॉज टॉल लीन एंड एन इजी गोइंग मैन ऑफ 25, यानी कि अनिल बहुत ही दुबला पतला, लंबा और मतलब कि आराम से जिससे आदमी बातचीत कर सकता हो, फ्रेंडशिप कर सकता हो, वैसा आदमी था 25 साल का. द थीफ हैड नॉट कमिटेड एनी थेफ्ट इन द पास्ट फ्यू डेज एज ही डिड नॉट गेट अ चांस. उस चोर ने अभी तक इस मतलब कुछ दिनों तक, पिछले दिनों में, कुछ इस महीने के पिछले दिनों में, कुछ दिनों में उसने कोई चोरी नहीं की थी, क्योंकि उसको मौका ही नहीं मिला था.
ही थॉट, उसने सोचा दैट अनिल वुड बी ए गुड मैन टू स्टील थिंग्स फ्रॉम, अनिल अच्छा आदमी दिख रहा है जहाँ से हम सामान चुरा सकते हैं। सो ही थॉट अबाउट गेटिंग कम्फर्टेबल विथ हिम, तो सोचा कि चलो बात करते हैं उसके साथ, थोड़ा सा घुल मिल जाते हैं। देन द थीफ कमेंटेड ऑन अनिल, फिर जाकर के थीफ क्या किया कि कमेंट किया अनिल की तरफ, दैट ही लुक्स लाइक ए रेस्लर, कि वह एक कुश्ती करने वाला दिखता है, पहलवान की तरह दिखता है ना, हिमसेल्फ खुद। ही सेड दैट टू विन हिज कॉन्फिडेंस बाई फ्लैटरिंग हिम, उसने कहा कि इसको अगर जितना इसका कॉन्फिडेंस, तो मुझे इसके लिए क्या करना पड़ेगा, उसको उसकी चापलूसी करनी होगी, झूठी मूठी प्रशंसा करनी होगी। टू दिस इस पर अनिल रिप्लाइड, फिर अनिल ने जवाब दिया डेट इवन द थीफ लुक्ड लाइक ए रेस्टलर, कि वो चोर भी था वो भी, मतलब कि तुम भी तो एक रेस्टलर की तरह दिखते हो, विच ऑफेंडेड हिम, जिससे उसे बुरा लगा, एज ही वॉज वेरी थिन एट द टाइम, क्योंकि उस समय बहुत दुबला पतला था, और दुबला पतला आदमी तो रेस्टलर नहीं हो सकता है, क्योंकि रेस्टलर तो बहुत ताकतवर होते हैं ना, फर्स्ट पुष्ट होते हैं। द थीफ मोडेस्टली रिप्लाइड, तो थीफ ने फिर नम्रता से जवाब दिया, यानी शर्माते हुए हो सकता है या नम्रता से यहाँ कह सकते हो, जवाब दिया दैट ही डिड रेस्टल ए बीट समटाइम्स, कभी कभी वो कुश्ती करता है। अगेन समटाइम्स अनिल आस्क्ड हिज नेम एंड द नरेटर लाइड दैट हिज नेम वाज हरि सिंह, अनिल ने पूछा उसका नाम और उसने क्या किया, झूठा जवाब दिया कि उसका नाम हरि सिंह है। द नरेटर यूज टू चेंज हिज नेम एवरी मंथ टू एस्केप द पुलिस एंड हिज एक्स एम्प्लॉयर्स, यानी कि वो जो नरेटर था यानी चोर जो था, वो हमेशा अपना नाम बदलता था हर महीने पुलिस से बचने के लिए, अपने पुराने एम्प्लॉयर से बचने के लिए। व्हेन द दे स्टार्टेड टॉकिंग अबाउट द वेल ऑयल्ड रेस्लर, जब वो लोग बात करना शुरू किए जो पूरा पसीने से सना हुआ था रेस्लर, हुम दे वॉच्ड ऑन द स्क्रीन, जो देख रहे थे उसको, द नाइटर डिड नॉट हैव मच टू से एज ही डिड नॉट नो मच अबाउट रेस्लिंग, तो नाइटर के पास यानी चोर के पास कहने के लिए ज़्यादा कुछ नहीं था क्योंकि वो रेस्लिंग नहीं जानता था। एज अनिल वॉज लिविंग, जैसा अनिल जाने लगा, द नाइटर अगेन अप्रोच हिम आस्किंग हिम दैट ही वॉन्टेड टू वर्क फॉर हिम, तो नाइटर जो था चोर जो था उसके पास गया और उससे कहा कि मैं उसके लिए यानी कि वह उसके लिए काम करना चाहता है। द नाइटर अप्रोच हिम विथ द मोस्ट अपीलिंग स्माइल, और जो नाइटर था वो उसके पास पहुंचा बहुत ही अपीलिंग स्माइल के साथ, डैट ही कुड, जैसा कि वो करता था पहले भी। अनिल टोल्ड हिम डैट ही वोंट बी एबल टू पे हिम फॉर दिस वर्क, यानी कि हिज वर्क, अपने काम के लिए अनिल उसे पैसा नहीं दे सकता है। सो लुक व्हाट हैपेंस अहेड, सो नाउ वी हैव लाइन अगेंस्ट फ्रॉम योर चैप्टर, आई थॉट ओवर ए फ्यू मिनट perhaps I had misjudged my man, I asked can you feed me, can you cook, I can cook, I lied again, if you can cook then maybe I can feed you, he took me to his room over the Jumna sweet soap and told me I could sleep on the balcony, but the meal I cooked that last night must have been terrible because Anil gave it to a stray dog and told me to be off, but I just hung around smiling in my most appealing way and he could not help laughing. Later he patted me on the head and said never mind, he would teach me to cook. He also taught me to write my name and said he would soon teach me to write whole sentences and to add numbers. I was grateful. I knew that once I could write like an educated man, there would be no limit to what I could achieve. I was quite pleased working for Anil. I made the tea in the morning and then would take my time buying the day's supplies, usually making a profit of about a rupee a day. I think he knew I made a little money this way, but he did not seem to mind. So this is the second paragraph of your chapter, and after that we have some words that we will see what is the meaning of the words. Misjudged means form a wrong opinion or conclusion about, yani ki kisi ko galat aank lena hai na, jo aapki judgment hai wo galat ho jana, usko kehte hain misjudged. Balcony, a platform enclosed by a wall or balustrade on outside of the building with access from an upper floor window or door. So balcony, you know what is balcony, बहुत ही बुरा और बहुत गंभीर. Patted means tough
touched quickly and gently with the flat of his hand, मतलब तथपाना. Pleasant means giving a sense of happy satisfaction or enjoyment, यानी कि सुखद होता है pleasant का मतलब. Supplies means a stock or amount of something supplied or available for use, यानी कि जो स्टॉक या अमाउंट किसी चीज़ का जो आप सप्लाई करते हैं, जिसको जो अवेलेबल होता है यूज करने के लिए, उसे कहते हैं सप्लाई. सो नाउ वी हैव एक्सप्लेनेशन ऑफ द लाइन्स एबव गिवन. सो हरी हैड नॉट एक्सपेक्टेड ही दिस रिप्लाई. हरी हैड नॉट एक्सपेक्टेड दिस रिप्लाई एंड थॉट टू हिमसेल्फ डैट ही हैड मिसजज्ड अनिल एज ही हैड थॉट डैट अनिल हैड अ लॉट ऑफ मनी. करे कि हरी ने ऐसी रिप्लाई की आशा नहीं की थी और एंड थॉट टू हिमसेल्फ, और खुद सोचा कि ही हैड मिसजज्ड अनिल, की उसने अनिल को गलत समझ लिया है. एज ही हैड थॉट डैट अनिल हैड ए लॉट ऑफ मनी, जैसे कि वो सोचा था कि अनिल के पास बहुत पैसे हैं. द नरेटर देन आस्क्ड इफ ही कुड फील ही कुड फीड हिम, टू विच अनिल इंस्टेंटली आस्क्ड इफ हरी कुड कुक. जब पूछा नरेटर कि क्या तुम मुझे खिला सकते हो, अरे भाई कम से कम इतना तो कर सकते हो ना. वो समझे कहाँ से पाला पड़ गया, अभी तो सोच रहे थे कि पैसे वाला है, लेकिन इसके पास पैसा भी नहीं है. तो पूछा खिला सकते हो कम से कम. तो हरी ने कहा कि तुरंत जवाब दिया कि अनिल ने तुरंत जवाब दिया कि हरी से पूछा कि क्या तुम खाना बना सकते हो. हरी लाइड अगेन, फिर झूठ बोला हरी एंड सेड यस, और कहा कि हाँ. देखिएगा, झूठ अगर बोलते हैं आप तो एक झूठ को छुपाने के लिए कई झूठ बोलने पड़ते हैं. देखिए, उसने पहली बार झूठ बोला और यहाँ पर झूठ पर झूठ बोले जा रहा है. फिर आगे भी झूठ बोलेगा ये बचने के लिए. अंत में क्या होता है, अंत में जो बुरा काम होता है उसका बुरा ही परिणाम होता है. और आदमी को अपनी जो यानी कि जो ह्यूमैनिटी है, ह्यूमन है तो ह्यूमैनिटी उसमें होनी चाहिए, वहाँ आना ही पड़ता है अगर उसको बचना है तो, नहीं तो वो ख़त्म हो जाता है, रियून हो जाता है, बर्बाद हो जाता है. हरी लाइड अगेन एंड सेड यस. हरी फिर झूठ बोला और उसने कहा कि हाँ. अनिल रिप्लाइड डैट, अनिल ने फिर रिप्लाई दिया यानी कि उत्तर दिया कि इफ़ हरी कुड कुक, यदि तुम खाना बना सकते हो, देन ही कुड फीड हिम, तो वो उसे खिला भी सकता है. मतलब हरी अगर खाना बना सकता है तो अनिल उसे खिला भी सकता है. बोथ ऑफ देम वेंट टू अनिल रूम, दोनों अनिल के कमरे में गए. विच वॉज एबव द जमुना स्वीट शॉप, जो जमुना स्वीट शॉप के ऊपर था. अनिल ऑल्सो टोल्ड हरी डैट ही कुड स्लीप इन द बालकोनी. अनिल ने हरी से कहा कि तुम वह बालकोनी में सो सकता है. द नरेटर सेड डैट, नरेटर ने कहा कि द नरेटर सेड डैट द मील डैट ही कुक्ड मस्ट हैव बीन टेरिबल. यहाँ मील होना चाहिए, मील नहीं होगा, यहाँ पर मील कर देते हैं, मील. हाँ, द नरेटर सेड डैट द मील डैट ही कुक्ड मस्ट हैव बीन टेरिबल. नरेटर ने कहा कि जो खाना उसने बनाया था बहुत बुरा होगा, भयानक बना होगा वो. एज अनिल हैड टू गिव इट अवे टू ए स्ट्रे डॉग, जैसा कि अनिल को क्या करना पड़ा, मतलब कि एक आवारा कुत्ते को देना पड़ा खाना. तो अगर कोई कुत्ते को खाना दे दे अपना सारा के सारा, समझिए कितना अच्छा खाना बना होगा. देन ही टोल्ड हरी टू गो, फिर उसने कहा हरी को जाने के लिए एंड स्लीप, और सोने के लिए. बट हरी डिसाइडेड टू स्टे फॉर ए वाइल, लेकिन हरी ने सोचा कि थोड़ी देर रहूँ. हरी जी स्माइल वॉज सो अपीलिंग दैट, हरी का स्माइल जो था इतना अपीलिंग था, इतना अट्रैक्टिव था, इतना इंटरेस्टिंग था कि अनिल कुड नॉट स्टॉप लाफिंग लुकिंग एट हिम, कि अनिल अपने आप को रोक नहीं सका हंसने से. आफ्टर सम टाइम, कुछ समय के बाद, अनिल पैटेड ऑन हरीज हेड, अनिल ने हरी का सर थपथपाया एंड टोल्ड हिम दैट ही वुड टीच हिम टू कुक, और कहा कि मैं तुम्हें खाना बनाना सिखा दूंगा. ही ऑल्सो टोल्ड हिम हाउ टू राइट हिज नेम, उसने ये भी बताया कि ही ऑल्सो टोल्ड हिम हाउ टू राइट, कैसे नाम लिखा जाता है, एंड टोल्ड हिम दैट ही वुड सून टीच हिम टू राइट सेंटेंसेज, और भी बताया कि मैं तुम्हें बहुत जल्द पूरे के पूरे वाक्य लिखना यानी सेंटेंस लिखना सिखा दूंगा एंड एड नंबर्स, और जोड़ना भी सिखा दूंगा. हरी वॉज ग्रेटफुल फॉर वाट अनिल हैड प्लान, हरी बहुत ही कृतज्ञ था जो भी अनिल ने प्लान किया था उसके लिए. एज ही न्यू डैट, और जैसा वो जानता था कि देयर वुड बी नो लिमिट्स ऑफ हिज वर्क वंस ही न्यू हाउ टू राइट, क्योंकि उसके काम में कोई लिमिट नहीं रह जाएगा अगर वो जान गया कि कैसे लिखा जाता है. हरी इंजॉयड वर्किंग फॉर अनिल, हरी को मज़ा आ रहा था अनिल के लिए काम करके. ही यूज्ड टू मेक टी फॉर हिम इन द मॉर्निंग, वह सुबह में उसके लिए चाय बनाया करता था. एंड देन यूज टू गो आउट टू बाई ग्रोसरीज फॉर द डे, और दिन के लिए सब्जियां और जो बाकी सामान थे उसको खरीदने जाया करता था. ही वुड ऑल्सो कीप ए रुपी इन हिज पॉकेट एवरी डे, वो प्रत्येक दिन एक रुपया चुराता था फ्रॉम द मनी पैसे से डैट अनिल यूज टू गिव हिम, जो अनिल उसे देता था फॉर डेली ग्रोसरीज, प्रतिदिन के सामान लाने के लिए. अनिल न्यू दैट
ही टुक ए रुपी एवरी डे. अनिल जानता था कि वह एक रुपया रोज चुराता है, बट ही डिड नॉट माइंड, लेकिन ध्यान नहीं देता था. ही वॉज फाइन विथ इट, वो इससे संतुष्ट था, ठीक ठाक था, कोई समस्या नहीं थी उसे. सो स्टूडेंट्स, वी हैव एक्सप्लेन, वी हैव डिस्कस टू पैराग्राफ्स ऑफ योर चैप्टर द थीफ्स स्टोरी, एंड प्लीज वॉच इट एंड ट्राई टू अंडरस्टैंड इट, एंड नेक्स्ट डे आई विल एक्सप्लेन अदर पैराग्राफ्स. थैंक यू फॉर वॉचिंग.